गाइस आज है हमारे पास हमारे ग्रुप की सबसे फटफटी गाड़ी। ऋषि मेरी लेके गया है, वो उसे कॉलेज कोई काम था तो आज ये वाली हम लेके जा रहे हैं। और अभी कोई वीडियो बनाने का प्लान था नहीं, लेकिन ये बाइक ले आया था तो बना ही दे रहा मैं। मतलब अभी कोचिंग जाने का टाइम है मेरा, ये कोचिंग जा ही रहा हूँ मैं, तो फिर कोचिंग जाते जाते ही वीडियो बना लूँगा। गंदी कितनी रख रहा है आजकल। तो अभी चलते हैं साफ करके, और ये सिर्फ एग्जॉस्ट साउंड की बनाऊंगा, कुछ बातचीत नहीं करेंगे। टॉपिक कोई हैवी नहीं, और ट्रैफिक भी इतने टाइम पे बहुत होता है तो बोल नहीं मिलता है। दोनों काम करो तो नहीं हो पाता है, इसलिए सिर्फ एग्जॉस्ट नोट की बनाएंगे। ये ट्रैफिक इतना रहने लगा ना, बरेली बर्बाद है भाई।